तो हेलो गाइज, आज हमारी नूरी मुर्गी के अंडों पर बैठे हुए 17वां दिन हो चुका है और इससे हमें निराशा हाथ लगी है कि इसने हमें अच्छा रिजल्ट नहीं दिया। 2 से 3 बच्चे निकालेगी बस। खुशखबरी वाली बात यह है कि ये चीनी मुर्गी ने अंडे देने स्टार्ट कर दिए हैं। हम इसे भी अंडों पर बिठाएंगे। और यहाँ पे फतेह ने जो मुर्गा और मुर्गी को यहाँ पे छोड़ दिया है और बाहर आके ये दाना पानी खा रहे हैं। और उसके बाद उसने छोटे चूज़ों को उनके साथ ही छोड़ दिया और ये छोटे चूज़े भी बाहर आ गए हैं और यहाँ पे ये दाना पानी बाहर आके खा रहे हैं। और उसके बाद जो है फतेह ने बड़े चूज़ों को छोड़ा। बड़े चूज़ों को यहाँ पे हमने सभी जानवरों के आज साथ ही छोड़ दिया, इकट्ठे छोड़ दिया इनको। और ये भी बाहर आके दाना पानी आ रहे हैं। और उसके बाद जो है हमारी ब्लैक मुर्गी की बारी है, लेकिन इसे हम अंदर ही दाना डालते हैं। इसे हम किसी को दे